I cannot put it in speech. It's too good. Between 3 Idiots, how entertaining is it? They both are different movies, but excellent movie. Must watch. Simply extraordinary. So how's the performance? Ma'am. Amir Khan, Ashwa Hirani and Vidhu Bino Chopra. Really salute. Are you talking about comparing to 3 Idiots? Was it entertaining? Simply extraordinary. Yes. It was nice. Awesome movie. Amir performance, Mr. Perfect, so what you can expect from him, as always. Sorry? Both are better at their own places. Beautiful. This is very nice. Yeah, it's very good, yeah. Last scene mein jo suspense hai Ranbir Kapoor ka, bahut zyada acha tha, and movie ki story, wow, awesome. Acting awesome and overall movie is good. Amir Khan ka best, yeah. It's always. 3 Idiots se better. Obviously better. Thank you. It was good. How about Amit's performance? He was fab in this movie and we enjoyed it. Great. Awesome. Ye film nahi hai, isko ek naya dharm granth ghoshit kar do. Superb sir. बहुत जबरदस्त सर. आमिर खान नाम ही काफ़ी है तो उनके लिए बोलना भी हमारे लिए छोटा होगा. क्या कहेंगे? 3 Idiots एक अलग जोनर था और ये एक अलग जोनर था. दोनों ही मतलब मूवी का कंपेरिजन नहीं कर सकते आप. 5 to 5. जबरदस्त, बहुत बढ़िया फिल्म है. सालों बाद ऐसी फिल्म आई है जिसमें काफ़ी साइंटिफिक टेम्परामेंट से बहुत इंपॉर्टेंट इश्यूज को उठाया गया है और बिना एंटरटेनमेंट क्वेश्चन से कॉम्प्रोमाइज किए बगैर. आमिर खान के परफॉर्मेंस की बात की जाए तो क्या कहेंगे? मतलब बात करने लायक कुछ है नहीं. ही इज माइंड ब्लोइंग. 5 of 10 में 10, 5 में 5. बाकी और कलाकार, अनुष्का और सब लोगों ने बहुत अच्छा किया. सिर्फ एक कमी जो मुझे इस फिल्म में लगी वो ये कि सुशांत सिंह राजपूत का रोल थोड़ा लंबा करना चाहिए था. और ही इज द बेस्ट फिल्म मेकर इन टाउन टुडे. ही इज द बेस्ट. 3 Idiots से बेटर कहेंगे कहीं ना कहीं? मतलब ये तो उस बच्चे से आप पूछोगे कि माँ से ज़्यादा प्यार करते हो या बाप से, तो वो क्या बोलेगा. दोनों ही फिल्में अपने अपने तरह की नायाब फिल्में. फिल्म इज रियली गुड, वर्थ अ वॉच. आमिर खान हैज अगेन किल्ड इट एंड राजकुमार हिरानी, he comes up with awesome kind of films and it's really like it's going to be doing business about 100 crores. Is it better than 3 Idiots? It's a very different film. It's not like anything to do with 3 Idiots. He always comes with unique things and this is again unique. We were wondering when we came what kind of film this will be with the promos and all that, but it's really amazing, awesome. Rajkumar Hirani, hats off. The film is must watch. We really enjoyed it. Amir Khan has done a brilliant job and putting the entire social message in 3 hours was a brilliant work by Raju Hirani. I would suggest everybody please watch the movie. And is it better than his last film? We should not compare. We would not compare. Amir yes. has always With given every us the year, best movies. Every yeah. year it's a new gift from them and it's lovely. Why to compare? It was lovely. Yes. What do you have to say about Amir's performance? Anushka Sharma has done a brilliant job, and Sushant Singh Rajput is gonna go a long way, a very long way. But it's the best film for this year. Yes, it's the best film. At least it's the best film to end the year with. Yeah. Brilliant. It was lovely. Thank you, Amir, and thank you, Rajkumar Hirani. Very nice picture, and Amir Khan is a perfectionist. उन्होंने office से बता दिया है. इन अ वेरी गुड वे, एंटरटेनिंग वे. और राजकुमार हिरानी जी का निर्देशक बहुत ही बेहतरीन है. विधु विनोद चोपड़ा और राजकुमार हिरानी जी. आमिर खान जब भी ट्राई एक साथ आ जाता है तो खुद पता चल जाता है पिक्चर देखनी है, फैसला हो जाता है. एंड बहुत जोड़ी हुई रही आमिर खान और अनुष्का शर्मा की. सुशांत सिंह राजपूत ने तो बेहतरीन काम किया है, बहुत ही बेहतरीन काम किया सुशांत सिंह राजपूत ने. क्या इस पिक्चर में ये खास बात रही कि आमिर खान एलियन है. आमिर खान आज तक मंगल पांडे बना है, चोर बना है, सिपाही बना है, एलियन बन गया आमिर खान. और एक एलियन जब दुनिया में आता है तो क्या मैसेज और क्या माहौल क्रिएट होती है एंटरटेनिंग वे में. और एक स्वीट से मैसेज भी दिया है कि धर्म से ऊपर. उनकी लैंग्वेज बहुत ही हंसी की लैंग्वेज है उनकी, जो उन्होंने भोजपुरी भाषा किया है. हमारे पास टाइम नहीं है, हम ये बोलेगा, हम वो बोलेगा. हाँ सर, जो एंटरटेनिंग मैसेज दिया उन्होंने
भोजपुरी लैंग्वेज में बहुत ही बेहतरीन. पीके पीके टाइटल डज नॉट गो विद द पिक्चर एक्चुअली, क्योंकि वो ना शराब पीते हैं ना उनको कुछ जस्टिफाई किया है पीके टाइटल का, बट स्टोरीज है एंटरटेनिंग तो वो घिस जाती है, आगे बढ़ जाती है. आउट ऑफ 5 4 स्टार्स एंड इट्स अ मस्ट वॉच पिक्चर. आमिर खान आई लव यू. आमिर खान्स पीके, फॉर हिज परफॉर्मेंस यू कैन गिव अ स्टैंडिंग ओवेशन. राजकुमार हिरानी एंड आमिर खान मेक अ फैंटास्टिक कॉम्बिनेशन. पीके, या आई मीन ऐसा लगता है कि भाई पीके आया हुआ है इसलिए मतलब वो नंगा फंगा घूम रहा है, दैट काइंड ऑफ दिस थिंग. हाउ मच आर यू लाइक टू बी आउट ऑफ 5? आउट ऑफ 5, 4.5 मिनिमम. थैंक यू. हाउ द फिल्म? बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस था, जस्ट आउट ऑफ द वर्ल्ड. बहुत टाइम के बाद यू नो राजकुमार हिरानी एक मूवी लेके आए हैं और आमिर खान एज ऑलवेज यू नो ही बिलीव्स इन क्वालिटी. तो इस मूवी में एक बार फिर से उन्होंने एक डिफरेंट रोल किया और ही हैज़ आई मीन ब्रोकन द रिकॉर्ड्स ऑफ ऑल हिज पास्ट रोल्स. ही इज जस्ट फ्लॉलेस, इम्पेकेबल. मतलब इतना अच्छे से उन्होंने अपना किरदार निभाया दैट यू विल बी ऑल स्ट्रक. राजकुमार हिरानी एज ऑलवेज यू नो द काइंड ऑफ मूवीज ही हैज़ डन इन द पास्ट, वी नो दैट यू नो वो अपनी छाप छोड़ते हैं एंड दिस टाइम ही हैज़ लेफ्ट इन डेलिबर मार्क. एक अमिट छाप छोड़ती है विद दिस मूवी बिकॉज एवरी मिनट ऑफ द मूवी इज सो मैजिकल एंड देयर वर ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज इन बिटवीन. सो आई थिंक ऑडियंस इज लाइकिंग इट्स अ मास एंटरटेनर इन एवरी सेंस, बी द स्टोरी जिसमें डिपिक्ट किया गया था ह्यूमैनिटी इज अबव रिलीजन. और जैसे इससे पहले एक ओ माई गॉड पिक्चर थी वो भी बहुत थॉट प्रोवोकिंग थी, तो आई थिंक इट्स एन आई ओपनर फॉर पीपल. अदर परफॉर्मेंस इज अनुष्का शर्मा आफ्टर वाइल्ड शी अपीयर्ड एंड शी इज़ गुड, वेरी गुड हर केमिस्ट्री विद आमिर खान इज, बट आमिर खान इज़ द मेन प्रोटैगनिस्ट तो ज़्यादा ध्यान उनकी तरफ गया. और बाकी ऑल अदर एक्टर्स सौरभ शुक्ला और सुशांत सिंह हैड अ स्मॉल एंड वेरी गुड रोल और बोमन ईरानी, दे ऑल हैव डन अ वेरी गुड रोल. आमिर खान एज एन एलियन बहुत अच्छे लगा, मतलब उन्होंने जिस तरह से डायलॉग्स बोले एक मासूमियत, तो बहुत अच्छे लगा वो सब देख के, तो बहुत नयापन था मूवी में. आई विल लाइक टू गिव 5 आउट ऑफ 5.